चलो अब भीग जाए इस सावन में, चलो अब भीग जाए इस सावन में, क्या जाने उम्र अगले साल कुछ तमाशा कर दे और हम पड़े रहें विक्स लगाए कंबल में। इसीलिए कहती हूँ कि अभी भीग लो यारो, सभी को सावन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और क्या कह रही है ज़िंदगी, बताइए इस सावन में। गहरी नींद में फुसफुसाया कान में, उठो मैं आ गया। गहरी नींद में फुसफुसाया कान में, उठो मैं आ गया। ये क्या, मैंने कहा इस बार बरसाती ओढ़ कर आए हो। बहुत बरसने का इरादा लगता है। ये आजकल हमारे हमारे भोपाल में भी चल रहा है, पानी कम गिर रहा है थोड़ा। ये क्या, मैंने कहा इस बार बरसाती ओढ़ के आए हो। बहुत बरसने का इरादा लगता है। नहीं, उसने कहा तुम्हें खुश करने को पहनी है, भीतर से तो मैं भी सूखा हूँ तुम्हारी खुश्क आँखों की तरह। तो लोगों, सावन किन्हीं के दिल पर बरसात बौछार से फफोले जगा देता है, जलन मचा देता है। कुछ के लिए सावन खुशी बिखरा देता है। भाई मुझे तो सावन के महीने में बहुत मज़ा आता है, क्योंकि कहीं कहीं पर झूले पड़ जाते हैं, हरियाली बहुत हो जाती है और मेहंदी लगाई जाती है। तो दरवाजे पर नॉक नॉक, दरवाजे पर नॉक नॉक, मैंने पूछा कौन? आवाज़ आई मैं सावन। दरवाजे पर नॉक नॉक, मैंने पूछा कौन? आवाज़ आई मैं सावन। मैंने पूछा तुम्हें दस्तक की दरकार क्यों पड़ी? ये दूरी हम में आखिर कब पड़ी? सावन बोला आजकल बिना पूछे नहीं भिगोता हूँ, आजकल बिना पूछे नहीं भिगोता हूँ। कोई पहले से ही भीतर से भीगा हो शायद। देर हो रही है, दरवाज़ा खोलो और सुखों को भी भिगोना है। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारे छींटे, मैंने उससे कहा मुझे नहीं चाहिए तुम्हारे छींटे, मुझे तो तर-बतर होना है। भई इतना भी मेरा कोटा नहीं। सावन ने कहा भई इतना भी मेरा कोटा नहीं। सावन झल्लाया। मैंने सुकून से कंबल ओढ़ लिया। जाओ तुम, मैं टैंकर बुला लूँगी। तो दोस्तों ऐसा होता है सावन में कि मैंने आपको बताया था मेहंदी लगाते थे, झूला झूलते थे, चपेटे खेलते थे, सारे रंग-बिरंगी चीज़ें, चूड़ियाँ वगैरह सब इन्हीं दिनों आती थी। आज भी सावन के मेले लगते हैं तो दिल खुश हो जाता है। एक बार तो जाना बनता है वहाँ। मैं भीगती थी सावन में झूले की पींगे बढ़ाते। मैं भीगती थी सावन में झूले के पींगे बढ़ाते, धरती की छाती पे चपेटे पीटती, गुड्डे-गुड़ियों का ब्याह रचाती। मैं भीगती थी सावन में झूले की पींगे बढ़ाती, धरती की छाती पे चपेटे पीटती, गुड्डे गुड़ियों का ब्याह रचाती, हाथों में मेहंदी लगाती, छतरी में आधी सूखी आधी भीगती, जुल्फ़ों को तेरी मुंडेर पर झटकती। शायद मेरे इश्क की बूंदें तुझ पे भी पड़ जाए, इस बहाने हम दोनों संग संग भीग जाए। मदहोश बारिश को ठेंगा दिखा दिया, मदहोश बारिश को ठेंगा दिखा, घुल मिलकर हम झरना हो जाए, घुल मिलकर हम झरना हो जाएं। तो दोस्तों सावन को लेकर मैं इतनी बावली हो जाती हूँ, इतनी बावली हो जाती हूँ कि ऐसा लगता है जैसे ही बारिश हो मैं खोल के दरवाजे घर के दौड़ पड़ूँ बारिश की बूंदों में नहाने। तो घटाओं ने जुल्फ़ों को पहाड़ों पे झटकारा, घटाओं ने जुल्फ़ों को पहाड़ों पे झटकारा, मुझे लगा झरने के पीछे से किसी ने पुकारा। चंद लम्हों के हाथ पकड़े, दौड़ पड़ी बच्चों की माने, कागज़ कलम संभाले, सावन होते मन को अब मिला सहारा। पेड़ों की छाँव आसरे को पुकारने लगी, मैं नन्ही बूंदों के साथ इछलाने लगी। जाने कितने बादल उगाए मन में, मुलाकात जो होने वाली है उनसे अब की सावन में। पूरा दिन उनकी याद में गुजारा, जाने मेरे ये खुश दिल का भरम था या बदमाश मौसम आवारा। या ढलती शाम आया समझ, मैंने सूखेपन का लिबास जो फेंक उतारा, करती रही ऊब चूब दिन भर उसमें, वो तुम थे या रूमानी सावन प्यारा। अब तो समझो इशारा। शुरुआती दौर में जब सावन बरसता है तब मेरी उससे बहुत बातचीत होती है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं सावन से बातचीत करूं, कुछ गुफ्तगू करूं। तो मैंने उससे पूछा कि सुना है इस बार भिगोने आ रहे थे तुम, सुना है इस बार भिगोने आ रहे थे तुम, बाहर बिजलियां भी तड़क रही हैं, बूंदें भी ठहाका मार कर हंस रही हैं, गौरैया पत्तों में छुपी बैठी है। क्या इस बार मन भिगोने का इरादा है? इस बार तो आग भी बरस रही है। बिरहा के दिनों में न आग अच्छी न पानी, इस साल उधार ही रखो अपना आना। आना अगले साल पानी और आग के संग भीगेंगे, झुलसेंगे उनके तुम्हारे संग संग। पिछले सावन की मुझे एक चुल्लू भर याद है और उस चुल्लू भर याद पर मैंने बहुत कुछ लिखा था और वो सावन की ही बात थी।
तो इसलिए मैं वो आपको ज़रूर सुनाना चाहूँगी कि तुम्हारी याद मेरे लिए कुछ ऐसी है, मानो अचानक बत्ती गुल होकर एकदम आ जाए। ठिठुरती ठंड में सड़क पर चाय की गुमटी मिल जाए धूप में एक पुराना सा हैंडपंप, या बेर के वृक्ष के नीचे बिखरे बचपन के फल, या चंपा के पेड़ से लगातार गिरती महकती खुशबू। एक तुम्हारी याद पर कितना कुछ कुर्बान कर बैठी हूँ, एक तुम्हारी याद पर कितना कुछ कुर्बान किए बैठी हूँ कि आए लौट कर याद वापस तो मिल जाए मुझे। पीले बल्ब की रोशनी, चाय का कुल्हड़, चुल्लू में पानी, बेर का खट्टा मीठा स्वाद और चंपा का महकता बिछोना। क्या इतना दे सकोगे तुम मुझे फिर? शुक्रिया। फिर मिलते हैं क्या कह रही ज़िंदगी में। अल्फाज की दुनिया के दोस्तों, मैं ममता तिवारी, एक कवि, लेखक, समाज सेवी, व्याख्याता, यूट्यूबर, इंस्टा पे 13-14 किताबों के साथ एक डायरी, 2 आलेखों का संग्रह लिए एक माँ, एक हमसफ़र, दोस्त, मददगार, बाहें फैलाकर अपनी दुनिया में आपका स्वागत करते रोज़ पूछती हूँ, और क्या कह रही है ज़िंदगी।